आज हम सभी के सामने एक ऐसा नया वीडियो लेकर के आए हैं जिस वीडियो को में एक हम ऐसी आयुर्वेदिक दवा बताने जा रहे हैं जिस दवा को खाने से अद्भुत चमत्कार आप देखेंगे। जिसमें एक आपने देखा होगा बच्चों में कुकर खांसी हो जाती है, जिसमें बच्चे इतना खांसते हैं कि खांसते खांसते वो टट्टी तक कर देते हैं, उल्टी कर देते हैं। यहाँ तक इतना खांसी आती है कि लगता है उनका दम घुट जाएगा, लगता है ये अभी ख़त्म हो जाएंगे। लेकिन ऐसी बीमारी है ना तो मरते हैं और ना ठीक होते हैं। कितनी भी इसमें एलोपैथिक दवा कर डालो लेकिन उनको फ़ायदा नहीं होता है। तो इस जगह पे हम एक ऐसी आयुर्वेदिक दवा बताने जा रहे हैं कि जो 100% और तत्काल में काम करती है। इसमें करने क्या है, आपको बस एक छोटा सा एक पेड़ आपने गांव देहात में देखा होगा, जो एक अनार का पेड़ होता है। अनार के पेड़ में जब बारिश के मौसम में या उधर गर्मियों में भी फूल आते हैं, तो जब फूल आए तो उसमें फूल को तोड़ना है, फिर से आग पर जो है तो गरम करना है। गरम कर लो, भुलभुला जाए, उसके बाद जो है उसको एक पत्थर पे पीसना है। पत्थर पे पीसने के बाद शहद में मिला करके सुबह और शाम बच्चे को चटाना है। चटाने के बाद 5 मिनट के अंदर तुरंत कुकर खांसी हो या काली खांसी हो, चाहे जितनी विकराल खांसी हो, चाहे मौसमी खांसी हो, तुरंत ठीक हो जाएगी। ऐसा नहीं हो सकता है जो दवा फ़ायदा ना करे। जहाँ पर आयुर्वेदिक दवाएं फेल हो जाती हैं, एलोपैथिक दवाएं फेल हो जाती हैं, जल्दी फ़ायदा नहीं होता है, तो वहाँ पे हम ये तो नहीं कह सकते हैं कि ये दवा 100% फ़ायदा करेगी, लेकिन फ़ायदा ज़रूर करेगी। लोग इसका इस्तेमाल हमारे बहुत बुज़ुर्गों ने किया है, बहुत ज़माने से करते हुए चले आ रहे हैं। और अनार के फूल का तो आपको पता है, वर्णन हमारे शास्त्रों में भी दिया गया है। इसलिए इस दवा को एक बार प्रयोग करके ज़रूर देखिए। अगर हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, अन्यथा आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, हम आपके ऊपर जोर नहीं डाल रहे हैं। और सब्सक्राइब कीजिए, बेल की घंटी दबाना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों।